हेलो फ्रेंड्स, हम जोगेश मैकेनिक। देखिए पैशन प्रो, इसका चेन कैसे टाइट किया जाता है आपको आसान तरीका बतलाएंगे। और चेन टाइट करने के भी आपका चेन कवर खट खट कर आवाज़ करता है, उसको कैसे सॉल्व किया जाता है। और ये गाड़ी 2-3 मैकेनिक के पास से चेन टाइट करके आया था और इसका आवाज़ चेन कवर से कभी जा नहीं रहता, खट खट कर आवाज़ कर रहा था। और आइए आपको दिखाएंगे हम इस वीडियो में, वो जानकारी देंगे किस तरह आवाज़ करता है और क्या इसमें कमी था और किस तरह इसको सॉल्व करना है। आइए आपको दिखाते हैं, मात्र बिल्कुल आसान तरीके से इसको चेन के आपका बारे में बतलाएंगे। आइए देखिए फ्रेंड्स, इसका चेन बिल्कुल टाइट हो गया था, हम भी और टाइट किया और 2-3 मैकेनिक टाइट किया था। और इसका देखिए दोस्तों, सबसे प्रॉब्लम चेन कवर इसका खोल के भी देखे थे। आइए आपको दिखाते हैं, पहले चेन कवर भी खोल के आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। आइए आपको चेन कवर पहले खोल के दिखाएंगे। और चेन कवर बिल्कुल ठीक रहने से और इस तरह आवाज़ करता है, देखिए खट खट कर। देखिए इसमें हम दिखाएंगे कि चेन टाइट करने से भी और चेन कवर ठीक हटाने से भी इसमें देखिए दोस्तों कैसे आवाज़ करता है। देखिए इसमें खट खट के आवाज़ करे, इसको आपको खोल के दिखाएंगे कि इसमें कमी कहाँ पर है, आपको दिखाएंगे इस वीडियो में। देखिए तुरंत आपको दिखाते हैं, वीडियो में आप बने रहिए जरूर। इसमें वीडियो में आपको काटेंगे नहीं और कैसे इसको सॉल्व करते हैं आप देखते जाइए। और क्योंकि ऐसा प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होता है दोस्तों कि चेन कवर भी टाइट करने से और चेन भी टाइट करने से क्या होता है तो आवाज़ भी इसमें चेन का रहता है। देखिए इसका बिल्कुल चेन कवर ठीक है, बिल्कुल चेन कवर ठीक है और चेन भी इसका बिल्कुल ठीक है। ये आवाज़ कहाँ कर रहा है आपको दिखाएंगे। आइए आपको पहले चेन कवर हम कस के दिखाते हैं। चेन कवर भी इसका रिप्लेस करेंगे, अच्छा तरीके से कसेंगे। और कसने के बाद इसमें क्यों आवाज़ आता है और कैसे आवाज़ आता है आपको इस वीडियो में जरूर दिखाएंगे दोस्तों। आप वीडियो में अंत तक बने रहिए दोस्तों। 10 नंबर का 2 बोल्ट होता है ऊपर में चेन कवर का। अच्छी तरह से टाइट करते हैं ताकि ये वीडियो लंबा नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि बहुत जल्दी इसको आसान तरीके, यहाँ पीछे में एक लॉकर आता है, उसको लॉक के आसान तरीके से बैठने हैं। बैठाने के बाद चेन कवर इसको हम टाइट करेंगे। 10 नंबर का बोल्ट होता है। देखिए दोस्तों, इसका छेदा अच्छा तरीके से नहीं पकड़ने से ये कभी आपको टाइट नहीं हो सकता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर बैठ गया। बैठने के बाद इसको हम टाइट करेंगे, बिल्कुल आसान तरीके से टाइट करेंगे। देखिए ये भी टाइट हो गया और ये भी टाइट हो गया और चेन भी हल्का लूज है, वो भी आपको टाइट करके दिखाएंगे कि देखिए इसमें आवाज़ खट खट का करता है चेन कवर से। और दिखाते हैं इसमें कहाँ पर कमी है, वो आपको दिखाते हैं इस वीडियो में। इसका सबसे बड़ा दोस्तों है, इसका अलाइनमेंट मिलाना जरूरी होता है, ताकि ये एक साइड से टाइट नहीं करना चाहिए दोस्तों। देखिए जैसे हम एक साइड से टाइट कर रहे हैं वैसा नहीं करना है दोस्तों, आप लोग का दोनों तरफ से टाइट करना है। ये आपको दिखा रहे हैं ये चेन से आवाज़ कहाँ से आ रहा है, इस दिखाने के लिए आपको एक तरफ से टाइट कर रहे हैं। इसको जब भी चेन आप टाइट करें तभी आप दोनों साइड से करें। देखिए दोस्तों, ये चेन भी टाइट होगा और इसमें बिल्कुल आवाज़ उसी तरह है। और दिखाते हैं इसमें कमी क्या है। देखिए ये पहले आवाज़ सुनिए, हम आपको सुनाते हैं। देखिए दोस्तों, पहले आवाज़ सुनाएंगे। देखिए इसमें दिक्कत कहाँ पर है दोस्तों, आइए आपको दिखाते हैं। कैमरा के यहाँ पर लाइए दोस्तों, यहाँ पर देखिए दोस्तों, क्या यहाँ पर पेच गड़े हुए हैं। ये पेच गड़े हुए हैं, ये क्या होता है दोस्तों कि यहाँ पर जब भी बाइक चलती है कि ये पेच इस तरह होता है और उसके बाद यहाँ पर इस तरह आकर यहाँ पर ठक जाता है। देखिए दोस्तों, आपको दिखाते हैं। देखिए ये ठक गया और इसी कारण से ये चेन कवर बज रहा था और कोई मैकेनिक से पकड़ा नहीं जाए छोटी सी गलती से। ये देखिए आपको कितना परेशानी भुगतना पड़ता है दोस्तों। ये क्या होता है, पंचर हो जाता है। और देखिए टायर में किस तरह गड़ा है, दोनों साइड से गड़ा है, किला दोनों साइड से गड़ा हुआ है। इधर से बाहर निकल गया ताकि पंचर नहीं हुआ है, लेकिन ये चलते समय क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर दब जाता है और दबने के बाद ये आगे चलते यहाँ पर जब भी टायर नीचे आता है तभी दब जाता है और ऊपर आने से इस तरह उठ जाता है और उठने के बाद इसमें आवाज़ आता है। देखिए दोस्तों, इसमें थोड़ा सा गलती के लिए कितना नुकसान होता है दोस्तों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट कीजिए।